बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक बहुत यूनिक और बहुत खूबसूरत घड़ी है। टेक एंड गेप नेदरलैंड का ब्रांड है और स्विसमेड घड़ी है। डायल की खूबसूरती आप देखें, डट के अंदर बहुत खूबसूरत कार्बन फाइबर लुक में डायल है। ये यार्ड ट्रेसिंग मॉडल है इसका और बहुत ही अच्छी गोल्ड प्लेटिंग में है। स्क्रू डाउन क्राउन है, ठीक है। इसमें मार्किंग आप देख रहे होंगे, ये मार्किंग इस पर डिफरेंट आपको नज़र आ रही है क्योंकि ये आम घड़ियों की तरह नहीं है। ये यार्ड ट्रेसिंग में जो रेसिंग के लिए टूल इस्तेमाल होता है वो घड़ी पे दिया गया है। डेट है 28-24 मशीन है ओरिजिनल स्विस की। फ्रंट पे सफ़ायर क्रिस्टल है, बैक पे सफ़ायर क्रिस्टल है। 28-24 मशीन मैंने आपको बताया। टोटल स्टेनलेस स्टील के ऊपर बहुत ही अच्छी क्वालिटी का गोल्ड प्लेटिंग है। ये खूबसूरत घड़ी मिल जाएगी आपको सिर्फ और सिर्फ 1 लाख रुपए की। 1 लाख रुपए में ये खूबसूरत घड़ी बाई करने के लिए रब्ता कीजिए। शुक्रिया।